गाइस तो कैसे हैं, उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। तो आज शॉप पर आते ही एक लाइट ओपन की है वो ठीक करने के लिए। हाँ जी, ये लड़का ठीक कर आए जाले गए, एक लाइट ठीक कर दी है। अब ये लाइट ज्यादा खराब है, इसके लिए नया सिस्टम लाने पड़ेगा। ये तो ठीक है, अब इसे ये दो लाइटें इन्हें खोल के चेक करना पड़ेगा क्या मसला है। ये तो ठीक हो गया, ये बंद कर रहे हैं। तो ये गाह की लाइटें थी, वो कहता है ना पेट्रोल पंप पे लगानी थी। अब देखते हैं हम बाकी लाइटों का क्या बन। तो गाइस ये अभी ना लाइट में एक सेल की तार पैदा हुई थी, तो उस पर टांका लगाया जा रहा है। लाइट बहुत महंगी है, 3-4 हज़ार की एक लाइट है। तो वो देख रहे हैं ठीक हो जाए तो पैसे बच जाएंगे, नहीं तो फिर नहीं लगानी पड़ेगी। ये भी खुल गया, इसका एक डॉक्टर खराब है, वो डॉक्टर रियासत डॉक्टर लेने गए हैं। अब ये खोलते हैं इसमें क्या मसला है, तो देखते हैं फिर लाइटें शाइटें ठीक होती हैं कि नहीं। ठीक होती हैं फिर शॉप एक लगाएंगे, चला कर देखते हैं। इधर इधर बेच दोवां तारां लाई वखरा वखरा, और वखरा वखरा लाई। उस्ताद जी देखो, हाँ चेक करो, मेरा लाइटां खराब ने। की मसला है? भाई ये लाइट को जुगाड़ तो लगाया बहुत सा, पर ये ठीक नहीं हुई, ये खराब है। अब इसकी चिप, जो लाइट वाली चिप है ना, वो नहीं लानी पड़ेगी शॉप से, तो वो ले आएंगे। ये खराब है, बहुत जुगाड़ लगाया तो नहीं ठीक हुई। अब इनका देखते हैं क्या बनता है, ठीक होती हैं कि नहीं। अब दूसरी खोल रही है। तो गाइस एक लाइट की जो चिपें खराब थी ना, वो चिपें लेके आए हैं। अब चिपें उस तरह की नहीं लगी, नहीं लगी, उनके सराख मारने लगे, सराख नहीं रह रहे, तो ड्रिल से ना सराख लगाने लगे हैं। ये जनाब देखें, अब ये चिपें नहीं लेके आए, अब सराख लगाने लगे हैं। थोड़ा जा गैप नहीं दे लेंदे सा? नहीं ठीक है, सेंटर च रखनी है। इधर साडा दोंजे कपड़ा वो कागज कट के ना नाल चमोड़ सना दे चिट्टा दो आंदा सी पेच ला ली बेटा। एक इथे लाहड़, एक इथे लाहड़, फिर एक इथे लाहड़, एक इथे करिए वो दिहाड़ी लानी है, किसी तरह लानी है। हां ठीक हो गया के ये कैसे ला, ये कैसे ला तार के पीस ला के ना कई बार कर सकते है ही तार। दूजा ने जलाना टांग के देखते हैं पेच लगते हैं या नहीं। नहीं तो दूसरे पेज ला, चेक तो कर लेते हैं ना यार। मार चेक कर, और दूसरा भरना है 4 मुँह। नहीं ये नहीं लगेंगे, पौनी तो लेके वहां लाग के तो बहुत है लगे दा। ये मैं जी बढ़ता जाता ना, बस ठीक है। ये भी लूज है, लूज नु छाड़ हो एंड तक लूज जा रहे हैं। कदू कोई 8 खलो जा, मैं उधर 8 नंबर लेके, मैं केड़ा नंबर है? 6 नंबर जी। नई डब्बी लाया, वो भी नहीं लगे। अब ये पेज लगा के देखते हैं। उम्मीद है ये लग जाएंगे। हाँ जी ये लग जाएंगे। नहीं लगेंगे, ये भी वन पे जाके लूज हो जाएंगे। बस ठीक है। अब लाइट के कनेक्शन करते हैं, देखते हैं फिर लाइट बल्ब ऑन होती है कि नहीं होती। अभी ये लाइट लगा रहे हैं, फिर ये लाइट ऑन करेंगे। इसका नया डॉक्टर लेके आए हैं। डॉक्टर अंदर, हाँ जी ये नया डॉक्टर लेके आए हैं। इसका डॉक्टर सड़ा हुआ है, सड़ा हुआ है। मैं
अब ये ले ओ भैन की गेमां की चार तरह में तो हां भैन जो कल गड्डी कार चलवांदा ही क्या भैन के बाहर चलाने गड्डी में जो भैन तंग करता उत्ते ही फिर ट्रेला आया ट्रेले जो ना गड्डियां पा के जानियां वो चेक मैं करता है मतलब गड्डियां लग रही है कि नहीं लग रही हाथ तो गेमां तो बनाया ना मैं क्या चलो इन्हें चढ़ो पैसे जो बना के ऊपर हो गया कभी का पैकेट है हाँ जी गाइस ये मैथ साहब है हमारे और ये माल जने हैं ये दुकानदार। हाँ तो गाइस अभी ना घर वालों को लेकर ना घर जाने लगा हूँ शॉप से ना तो वो घर वाले आए हुए हैं शहर तो उन्हें शहर से लेके घर चला हूँ। तो गाइस अभी घर आ गया हूँ तो घर में आया तो लाइट गई हुई थी सुबह की तो अभी लाइट आई है और छत पे आए हूँ जो आज मुंजी है ना ये मेरा दिल है इकट्ठी कर दूँ इकट्ठी करके ढेरे लगा दूँगा रात को तेल श्रेल नहीं डलेगी। अभी मोटर चल रही है मोटर से लेके टैंकी भर जाएगी फिर ये वाल बंद करना है क्योंकि आज लाइट गई हुई थी तो अभी आई है। तो अभी मैं हूँ तो घर तो मोहित छत पर आया हूँ मोहित देखा मोहित आज छत पर सो रहा है ये देखे जी मोहित उठ पर आया उठाया चलो आज बाहर चले हाँ ऊपर ही आज ऊपर सोए हुए थे ये शू हैं अभी अभी उठे हो हैं हाँ जी वही अभी छत सोया था आज छत पे। गाइस अब मूंजी इकट्ठी करने का वक्त मूंजी इकट्ठी करने लगे हूँ। पहले होता था तख्तियों से इकट्ठी करते थे अब ये देखें वेपर है से इकट्ठी करेंगे। वेपर पानी भी साफ करने के लिए और मूंजी इकट्ठी करने के लिए पहले क्योंकि ये देखें इस तरह इकट्ठी कर पहले होता था तख्तियों से इकट्ठी करते थे या कोई लकड़ की चीज़ हो तो वक्त बदलने के साथ बंदा एडवांस हो गया उससे बैठा नहीं जाता और वेपर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो अभी घर आया हूँ तो घर वाले ने कहा पहले सब्जी लाओ तो सब्जी लेके आया हूँ तो अभी कहते हैं मूंजी भी इकट्ठी कर जाओ तो अब मूंजी इकट्ठी करने लगा हूँ। मैं मूंजी ना इकट्ठी कर रहा था तो अभी मोहित भी ऊपर आ गया मेरे साथ हेल्प करने लगा मूंजी इकट्ठी करने लगा। ये देखो तो मैंने इकट्ठी कर ली तकरीबन सारी ढेर लगा दिया बारिश आ रही घर वाले फेरेंगे मैंने इकट्ठी कर दिया मोहित इकट्ठी करने लगा है। ये देख शाबाश शाबाश अब इधर से आके करो इधर से इधर आओ अब इधर से आके इकट्ठी करो। देखिए मोहित इकट्ठी करने वेपर ही बड़ा वेपर ही नहीं चल रहा अब शाबाश। तो गाइस हमने सारी मूंजी इकट्ठी कर ली और अंधेरा भी हो गया तकरीबन हमने ढेर लगा दिए। ये देखें ये ढेर वो भी ढेर लगा दिया। अब वो कपड़े पड़े हैं वो इनके ऊपर दे देंगे क्योंकि जब रात होगी तो जो तरेल होती है ना तरेल पानी शानी तो वो नहीं ऊपर पड़ेगा फिर सुबह ना फिर जब धूप निकलेगी फिर इसे पूरे छत पर ना खिलार देंगे। अभी एक दो वो तीसरा ढेर है तो ये भी ढेर है और मोहित आज मेरी हेल्प कर रहा था। जी मोहित साहब क्या कर रहे हो? तो लिहाजा तो आज का व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। मैं शॉप से आया था घर वालों को लेकर फिर मैं शॉप पर नहीं गया सुफियान और रियाज साहब वहीं पर हैं तो आज का व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। तो अभी तक जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें लाइक शेयर और बेल आइकन को भी साथ दबा दें। तो मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट व्लॉग में। ओके अल्लाह हाफिज़।